सो हेलो गाइज एंड वेलकम टू अनदर ब्लॉग। मुझे आज मुझे एक वीडियो बनानी थी, है ना, विंडशीट से रिलेटेड। लेकिन आज के दिन ना प्रॉपर आज के दिन छठ है ना। मैं जा तो उसी तरफ रहा हूँ, अगर मुझे खाली अगर मिल जाता है तब मैं वीडियो बना दूंगा, नहीं तो ऐसे नहीं बना पाऊंगा। सो आप लोग में से बहुत सारे लोग जो है वो एक चीज के बारे में मेरे से हमेशा पूछते हैं और उस चीज के ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाई है ना। वो चीज है बेसिकली बजाज V15 में एक प्रॉब्लम आती है सेल्फ स्टार्ट से रिलेटेड, कि जब भी बाइक को सेल्फ देते हैं तो बाइक में से ना टिक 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 करके इसमें से आवाज आने लगती है ना। और सेल्फ जो है बाइक का वर्क नहीं करता है। अभी देखो, सेल्फ ना वर्क करने के बहुत सारे रीजंस होते हैं, है ना, जैसे बैटरी प्रॉब्लम हो जाता है या फिर कभी कभी बटन ही खराब हो जाता है। ऐसे बहुत सारे ऐसे रीजंस होते हैं, लेकिन उसमें टिक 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 करके उसमें आवाज नहीं आती है। सो ये वाली जो प्रॉब्लम है ना, इसका मैं आप लोगों को मैं कुछ सोल्यूशन बताने की मैं कोशिश करूंगा, है ना। ऑब्वियसली इस समय मैं मोटो व्लॉग कर रहा हूँ तो मैं डिटेल में मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन फिर भी छोटे में मैं आप लोगों को मैं बताने की मैं कोशिश करूंगा। अभी ये जो प्रॉब्लम है ना, ये न ही सेल्फ की प्रॉब्लम है और न ही बैटरी की प्रॉब्लम है। ये बहुत ही ज्यादा वियर्ड प्रॉब्लम है। इसका जो लेना देना होता है ना, वो बाइक के स्टार्टर मोटर से होता है। सो अगर आप लोगों को नहीं पता है, बाइक में एक स्टार्टर मोटर होती है जिसका काम होता है कि बाइक को इग्नाइट करना, है ना, मतलब बाइक को इनिशियल इग्निशन देना, जिसकी वजह से बाइक स्टार्ट होती है। तो ये होता है स्टार्टर मोटर का काम। अभी ये जो प्रॉब्लम है ना, जिस प्रॉब्लम के बारे में आज मैं बात कर रहा हूँ, इसका जो लेना देना होता है वो बेसिकली इसी स्टार्टर मोटर से ही होता है। स्टार्टर मोटर के बेसिकली अंदर के साइड में एक चीज होती है जिसको कहते हैं सेल्फ कार्बन। अब ये जो सेल्फ कार्बन है ना, इसको आप लोग एज अ मेन पार्ट आप लोग मान सकते हो कि स्टार्टर मोटर का ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, सबसे ज्यादा मेन पार्ट है। मतलब इसके बिना स्टार्टर मोटर या बाइक का सेल्फ जो है वो वर्क करेगा ही नहीं। तो स्टार्टर मोटर जो होती है वो जब खराब हो जाती है तब बाइक में तब टिक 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 करके तब आवाज आती है ना। मतलब जैसे अगर नॉर्मल बाइक है उसमें अगर सेल्फ अगर दबाते हैं तो बाइक तुरंत स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जब बाइक में जब सेल्फ कार्बन की दिक्कत होती है, नहीं तो स्टार्टर मोटर में अगर कोई एक दिक्कत होती है या फिर सेल्फ कार्बन अपने बॉडी से डिस्कनेक्ट हो जाता है, तब बेसिकली तब ये प्रॉब्लम आती है कि जब आप लोग अपने बाइक का सेल्फ जब देते हो उस समय बाइक जो है वो स्टार्ट नहीं होती है और उसके अलावा बाइक जो है वो टिक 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 का साउंड निकालती है। तो इस वाली प्रॉब्लम से ना बहुत सारे लोग जो है वो घबरा जाते हैं कि ऑब्वियसली अगर किसी की भी बाइक में अगर अचानक से टिक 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 करके अगर आवाज अगर आने लगेगी, है ना, तो ऑब्वियसली घबरा ही जाएगा यार, है ना, क्योंकि ये बाइक है, ये बॉम्ब थोड़ी नहीं है जो टी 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 टिक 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 करके फट रहा है। सो अब ये तो बेसिक प्रॉब्लम हो गई। अभी इसका सोल्यूशन का क्या है ना, इसका जो सोल्यूशन है ना वो बहुत ही ज्यादा सिंपल, मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत ही ज्यादा सिंपल है, क्योंकि स्टार्टर मोटर को खोलना ही वो थोड़ा सा चैलेंजिंग काम होता है। सो इसका जो रीजन है ना, रीजन बेसिकली 3-4 हो सकते हैं कि आप लोगों की बाइक में से टिक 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 वाली आवाज आ रही है। सबसे पहला काम हो सकता है कि आप लोगों की बाइक का स्टार्टर मोटर जो है वही पूरा खराब हो गया हो, है ना। उस केस में क्या होता है कि स्टार्टर मोटर पूरा चेंज होता है ना, और उसके लगभग 1000 से 1200 रुपए उसके लगते हैं। और वो मतलब ऑब्वियसली वो उस कंपनी के सर्विस सेंटर से ही होता है, क्योंकि अगर बाहर अगर मैकेनिक से अगर कराओगे, अगर उसके पास अगर एक्सपीरियंस नहीं है ना, तो वो कुछ भी कर देगा। तो अगर आप लोगों की बाइक का स्टार्टर मोटर का पूरा अगर खराब हो चुका है ना, तब वो पूरा ही तब चेंज होगा, उसकी पूरी असेंबली उसकी चेंज होगी। लेकिन अरे घोंचू आदमी है क्या यार। लेकिन स्टार्टर मोटर खराब होना ये बहुत ही रेयर केस में होता है, जब बाइक का जब इलेक्ट्रिकल में अगर शॉर्टेज अगर हो जाती है उस वजह से स्टार्टर मोटर खराब हो जाता है कभी कभी, है ना, एकदम रेयरली होता है। आप लोग समझो कि 80% मामले में 80% केसेस में, है ना, स्टार्टर मोटर पूरा खराब नहीं होता है ना। इतने आसानी से स्टार्टर मोटर जो है वो खराब नहीं होता है। अभी जो दूसरा केस ये हो सकता है कि आप लोगों की बाइक का सेल्फ कार्बन जो होता है वो चीज कभी कभी वो डिस्कनेक्ट हो जाती है अपने बैक पोर्शन से। सेल्फ कार्बन का आप लोग समझ सकते हो, सेल्फ कार्बन एज अ ब्रिज वर्क करता है। सो अगर सेल्फ कार्बन अपने रियर वॉल से अगर डिस्कनेक्ट अगर हो जाता है ना, मतलब उसका जो कनेक्शन है रियर वॉल से वो अगर छूट जाता है, तब जाके ये मतलब टिक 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 वाली प्रॉब्लम आती है और सेल्फ जो है वो वर्क नहीं करता है। और यही मेनली केस यही होता है कि कभी कभी सेल्फ कार्बन जो होता है ना, वो अपनी जगह से हिल जाता है और वो इलेक्ट्रिसिटी को सही से वो ट्रांसफर नहीं कर पाता है। मतलब आप लोग ऐसा समझो कि कनेक्शन जो है वो टूट जाता है। अभी जो थर्ड केस होता है, थर्ड केस ये होता है कि सेल्फ कार्बन खराब हो जाता है, मानो या ना मानो, लेकिन सेल्फ कार्बन जो होता है ना वो काइंड ऑफ डेलिकेट होता है ना, उसके खराब होने के भी चांसेस होते हैं। स्टार्टर मोटर उतने आसानी से खराब नहीं होती है, लेकिन सेल्फ कार्बन जो है वो आसानी से वो खराब हो जाता है, जिसकी वजह से सेल्फ कार्बन को रिप्लेस करना पड़ता है। अब सेल्फ कार्बन रिप्लेस करना ये मतलब बहुत सारे मैकेनिक कर पाते हैं, है ना, इसमें कोई भी इसमें तामझाम इसमें नहीं होता है ना। मतलब ऑब्वियसली सेल्फ मोटर पूरी खोलनी पड़ती है, लेकिन
लेकिन वो जो है वो उसमें कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। मतलब ऑब्वियसली अब इसकी मुझे प्राइस तो नहीं पता है क्योंकि मैंने खरीदा नहीं है, लेकिन नॉर्मल दुकानों पे मिल जाता है। अगर कोई भी अगर मैकेनिक वाली दुकान है या स्पेयर पार्ट्स की अगर कोई अगर दुकान है वहाँ पर बेसिकली मिल जाता है सेल्फ कार्बन। अगर आप लोगों की बाइक में अगर सेल्फ स्टार्ट से रिलेटेड अगर इशू आ रहा है ना, और आप लोगों की बाइक की बैटरी एकदम सही है, बटन एकदम सही है, और जो 2-4 जो और चीजें होती हैं वो चीज अगर एकदम सही है, और अगर आप लोगों के बाइक में से अगर टिक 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 की अगर आवाज अगर आ रही है ना, तो मोस्ट प्रोबेबली ये हो सकता है कि आप लोगों के बाइक का सेल्फ कार्बन जो है वो खराब हो गया हो। इसी की वजह से ये टिक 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 वाली आवाज आती है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो 10% होता है कि पूरा स्टार्टर मोटर खराब हो जाती है ना। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, किसी भी प्रॉब्लम के सोल्यूशन जानने से पहले उसका रीजन जानना जरूरी होता है कि वो प्रॉब्लम आ क्यों रही है ना। तो आप लोगों को अपने बाइक को सबसे पहले किसी मैकेनिक को दिखाना पड़ेगा कि बेसिकली प्रॉपर रीजन क्या है, क्यों ऐसी प्रॉब्लम आ रही है आप लोगों की बाइक में से। स्टार्टर मोटर पूरा खराब हो गया है या फिर सेल्फ कार्बन खराब हो गया है, नहीं तो सेल्फ कार्बन बेसिकली डिस्कनेक्ट हो गया है अपने साइड अपने रियर वॉल से, नहीं तो सेल्फ कार्बन के शॉर्ट रोड तो नहीं कर रहा है, तो उधर लग वक्त तो नहीं रहा है ना। ये सब चीजें होती हैं। एंड ऑब्वियसली मैंने आप लोगों को मैंने सोल्यूशन बता दिया है कि अगर क्या चीज खराब हो रही है तो उसको कैसे उसको सॉल्व उसको करे। अगर सेल्फ कार्बन अगर सिर्फ अगर डिस्कनेक्ट हो गया है वो तो दोबारा वो रिकनेक्ट हो जाता है ना, नहीं तो अगर खराब हो गया है तो वो रिप्लेस हो जाता है। और अगर स्टार्टर मोटर अगर पूरी अगर खराब हो गई तब आप लोगों को बेसिकली तब सर्विस सेंटर में जाना पड़ेगा है ना, और चेंज करवाना पड़ेगा। तो चलो गाइस, आज के मेरे वीडियो बनाने का यही मकसद था। सबसे पहली बात, मेरे चैनल पे इस टॉपिक के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं थी है ना। और दूसरी बात, आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो है वो मेरे से पूछ रहे थे कि इसका क्या करे, टिक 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 वाली आवाज आ रही है ना। तो मैंने सोचा एक फाइनली एक वीडियो बनाई दे। सो चलो गाइस, पॉलिटेक्निक चौराहा जो है वो आ चुका है, मतलब मेरा घर आ चुका है। तो मैं अभी क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ अपने घर पे और आज के इस ब्लॉग को करता हूँ यहीं पर ही खत्म। तो चलो गाइस, आज के लिए बस इतने। अगर ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो नीचे जो लाइक और सब्सक्राइब का जो बटन है उसको दबा देना, और अगर कोई भी अगर सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है उस पर जाके लिख देना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप लोगों को ये विंडशील्ड वाली अगर वीडियो देखनी है तो। चलो गाइस, बाय बाय, सी यू सून, सी यू टुमारो। हम मिलते हैं आप लोगों से कल।